अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू वीडियोस की दुनिया। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, मेरी आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूज़फुल इन्फॉर्मेशन से मुतल्लिक होगी। वीडियो को आगाज़ करने से पहले मैं आप सबको, जो लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट है कि वो जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ दी के बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशंस और लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। फ्रेंड्स, मेरी आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको फॉरवर्ड कंपनी के कार वॉशर, बाइक वॉशर, एसी वॉशर मशीन के बारे में बताऊंगा कि वो क्या होती है और किस तरह की होती है और उसके साथ कौन कौन सी चीज़ें लगती हैं और वो किस मकसद के लिए यूज़ की जाती है। इस वक्त आप मेरी स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे कि फॉरवर्ड कंपनी का ये मेरे पास हाई प्रेशर वॉशर मशीन इस वक्त मौजूद है। इसकी क्या वर्किंग होती है, इसके साथ कौन कौन सी चीज़ें अटैच होती हैं, इन सब के बारे में मैं बारी बारी आपको बताऊंगा और उनकी वर्किंग के बारे में बताऊंगा कि उनको क्या क्या चीज़ें इसके साथ अटैच होती हैं और वो किस मकसद के लिए होती हैं। इस वक्त तो जो आपको नज़र आ रही है ये पूरी कंप्लीट एक वॉशिंग मशीन नज़र आ रही है, मेन बॉडी यानी वॉशिंग मशीन की। ये फ्रंट साइड है वॉशिंग मशीन की। इसके ऊपर एक बटन आपको टॉप पे नज़र आ रहा है। अच्छा, इसके साथ जो सबसे पहले जो चीज़ अटैच की जाती है यानी फर्स्ट जो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ जिसके साथ अटैच होंगी उसमें सबसे पहले ये है वाटर गन। ये इसका ट्रिगर है और ये वाटर गन जो सा इस आउटपुट पाइप के साथ जो सा अटैच होता है। आउटपुट पाइप का एक जो ये तकरीबन 5 फुट का जो सा ये एक पाइप होता है जो इसके साथ मिलता है बॉक्सिंग में। तो ये इसकी एक साइड जो सी है हम इसके साथ अटैच कर देते हैं और उसको थोड़ा सा टाइट कर लेते हैं। अच्छा, ये तो वाटर गन के साथ वाटर गन पाइप हो गया अटैच है इसकी एक साइड। और दूसरी साइड जो है हम जो वॉशिंग मशीन है उसके फ्रंट पर बॉटम पे एक पॉइंट बना हुआ होता है, वहाँ पर अटैच कर देते हैं। अंदर की तरफ प्रेस करेंगे और इसको टाइट करना शुरू कर देंगे। तो इस तरह से ये जो वाटर गन पाइप है ये भी आउटपुट पाइप जो सा अटैच हो जाएगा। और ये इसके टॉप पर अगर आ जाए मशीन के तो ये ऑन और ऑफ़ करने का बटन है, इससे आप ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं। ये फॉरवर्ड कंपनी की ये जो मशीन है वॉशिंग मशीन, ये इसका मैंने बटन बता दिया। ये इसकी वो पावर केबल है जो कि हम इसको पावर स्विच में लगाएंगे और इसकी पावर इसको देगी और ये इस तरह स्टार्ट हो जाएगी। तो ये पावर केबल भी तकरीबन 5 फुट तकरीबन ये मिलती है इसके साथ। अच्छा, अब मैं इसकी जो है ना इसके टॉप पर जो इसकी स्पेसिफिकेशन है वो स्टिकर में आपको दिखा दूँ। स्पेक्स में सबसे पहले जो वोल्टेज फ्रीक्वेंसी 220 वोल्ट 50 हर्ट्ज, मैक्सिमम प्रेशर जो है 120 बार है, इसका वर्किंग प्रेशर जो है 70 बार है। पावर ये जो लेती है 1400 वाट की पावर पे चलती है इस वक्त। और रेट फ्लो क्या है इसका, आउटपुट जो है 6 लीटर पर मिनट के हिसाब से इसका रेट फ्लो है। इसकी बैक पर आ जाएं तो बैक पर इसके बॉटम पे जो हमने इसको इनपुट देनी है। इनपुट में फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे बताता चलूँ, ये जो इस वक्त आपको इनपुट में नोजल नज़र आ रही है मैंने पहले एल्बो एक लगाई है। एल्बो के ज़रिए फिर इसका जो सा है इसके आगे एक वाटर नोज़ल दी है वो लगाई है ताकि जो वाटर का जो पाइप होता है हमारे घरों में जो प्लास्टिक पाइप होता है वो इजीली जो सा है इसके ऊपर चढ़ जाए। और इस तरह से इसको जो सी है इनपुट मिलती है।